हेलो दोस्तों, फाइनली आपको देखने को मिलेगा ओप्पो का 15 प्रो मिनी 200 मेगापिक्सल कैमरा के साथ। इतना प्रीमियम फोन ओप्पो का फर्स्ट टाइम 200 मेगापिक्सल कैमरा के साथ 6.32 इंच का आपका डिस्प्ले, 3 कैमरे का सेटअप आपको देखने को मिलेगा। 8450 का डेमेंसिटी का प्रोसेसर, 6200 mAh बैटरी, 80 वाट का चार्जर, 120x की जूमिंग, टेलीफोटोग्राफी, IP69, डिस्प्ले फिंगरप्रिंट, 12 GB रैम, 256 GB स्टोरेज के साथ 2026 में ये फोन की लॉन्चिंग होने वाली है दोस्तों। तो रजा मोबाइल वर्ल्ड पर ये विजिट कीजिए और बहुत सारे आपको डिस्काउंट के साथ ये प्रीमियम फोन आपको देखने को मिलेगा। ये बड़ी अच्छी बात कही है। सारे मॉडल स्मार्टफोन का वाट लगाने वाला। इसकी डिजाइन की बात करेंगे, टाइटेनियम बॉडी IP69 के साथ। तो ये रहा आपका फोन। तो विजिट कीजिए रजा मोबाइल वर्ल्ड, मोबाइल की दुनिया।